फ्रेंड कैसे हैं आप लोग? ईश्वर की कृपा से आप लोग ठीक ही होंगे। हम लोग घर चल रहे हैं, ट्रेन में बैठे हैं। अभी ट्रेन आ गई है, ट्रेन पे बैठ गए हैं। लगभग 8-10 बजे लगभग घर पहुंच जाएंगे। जाने का जबरदस्ती बैठ। बहुत भीड़ है दोस्त, बहुत ज़्यादा भीड़ है। प्लीज़ कृपया आप लोग लाइक फॉलो कर दे। आपको आपकी मौके की कसम है, आपकी गर्लफ्रेंड की कसम है, नहीं लाइक फॉलो किए तो भैया आपको बेलन से मार खाना पड़ेगा। आपकी गर्लफ्रेंड, आपकी मैडम आपको बेलन से मारेगा भैया। प्लीज़ लाइक फॉलो कर दो। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।